नमस्ते, हमेशा खुश रहो। माई सेल्फ राम कुमार, एसोसिएट प्रोफेसर इन डिपार्टमेंट ऑफ फार्माकोलॉजी, फैकल्टी ऑफ फार्मास्यूटिकल साइंस, ज्योति विद्यापीठ वोमेन यूनिवर्सिटी जयपुर। नाउ वी आर स्टार्टिंग न्यू टॉपिक, न्यूट्रास्यूटिकल्स। फर्स्ट ऑफ ऑल वी आर डिस्कस द इंट्रोडक्शन ऑफ न्यूट्रास्यूटिकल्स। The term was coined in 1989 by Dr. Stephen. The term is intended for a nutritional supplement. Hence, a nutraceutical is any substance that may be considered a food or part of a food which provide medical or health benefit, encompassing prevention and treatment of disease. So what is the definition of nutraceuticals? So nutraceuticals is a substance that is a food or a part of food treatment of disease. This is called nutraceutical. And other term, nutraceutical can be defined as a food or a food of a part of food or a nutrients which is addition to its nutrient value, provide health benefit including promotion of health and prevention of disease. A nutraceutical from mainly two parts mein divide karte hain, nutrition plus pharma. Ye mainly टू वर्ड से मिलकर बना है, न्यूट्रिशन प्लस फार्मा। इन दोनों वर्डों को मिलाकर बना है न्यूट्रास्यूटिकल्स, मीन्स द फूड एज मेडिसिन। मोस्ट ऑफ द डिजीज सच एज डायबिटीज, कार्डियोवैस्कुलर, ओबेसिटी एक्सेट्रा अकर ड्यू टू इनकरेक्ट डाइट एंड लाइफ स्टाइल। हेंस न्यूट्रास्यूटिकल्स play an important role in disease prevention as well as promotion of health. What is the objective of nutraceuticals? Mainly जो objectives है, क्या क्या objectives है nutraceuticals के? First objective is to increase nutritional factor of food. First क्या है? To increase nutritional factor of food. Second, activates immunity. Activates immunity. Third, increase feed consumption. Next, induce malnutrition. Next, antimicrobial capability. And next, no negative environmental impact or hazardous problems. Nutraceuticals को और भी अदर नेम से जानते हैं। Nutraceuticals also known as phytoceuticals, phytochemicals, phytonutrients, phytofoods and functional food. ये मेनली फाइव अदर नेम है जिसको हम अदर नेम से जानते हैं न्यूट्रास्यूटिकल्स को। कौन कौन से? phytoceuticals, phytochemicals, phytonutrients, phytofood and functional food. And now the next topic in this nutraceuticals, the scope of nutraceuticals. What is the scope? Nutraceuticals are expected to deliver promising outcome in the prevention and occurrence of various diseases resulting due to improper lifestyle and food habits. Next scope, various constituents of plant like catechin, carotenoid, lycopene, polyphenol etc. have been very effective in the prevention and occurrence of various diseases like cardiovascular, arthritis, cancer, gastrointestinal disease etc. And this is a scope of nutraceutical. Now type of nutraceuticals products available in market.
मार्केट में कितने टाइप के कॉन्टैक्ट न्यूट्रास्यूटिकल अवेलेबल हैं। तो जनरली जो न्यूट्रास्यूटिकल प्रोडक्ट है थ्री टाइप्स में अवेलेबल है। फर्स्ट हम देखते हैं फंक्शनल फूड, सेकंड फंक्शनल बेवरेज, थर्ड डाइटरी सप्लीमेंट्स। ये तीन मेनली टाइप में मार्केट के अंदर न्यूट्रास्यूटिकल्स प्रेजेंट है। फर्स्ट अपना फंक्शनल फूड, फंक्शनल फूड में जनरली बेकरी है, डायरी है, डेयरी है, डेयरी प्रोडक्ट है, फंक्शनल फैट्स, ऑयल, बेबी फूड्स हैं और कॉन्फेक्शनरी फूड्स हैं। किस टाइप के फूड्स फंक्शनल फूड के रूप में प्रेजेंट हैं। एंड नेक्स्ट जो सेकंड है फंक्शनल बेवरेज, जो बेवरेज के रूप में प्रेजेंट है वो एनर्जी ड्रिंक, स्पोर्ट्स ड्रिंक, फोर्टिफाइड जूस, डेयरी बेवरेज, टी, कॉफ़ी एक्सेट्रा। दिस इज का फंक्शनल बेवरेज। एंड लास्ट थर्ड है टाइप वो है डाइटरी सप्लीमेंट्स। डाइटरी सप्लीमेंट्स के रूप में जो मार्केट के अंदर प्रेजेंट है वो है विटामिन्स, मिनरल्स, बॉटनिकल्स, एंजाइम्स, फैटी एसिड्स, प्रोटीन्स, प्रोबायोटिक्स, प्रीबायोटिक्स एक्सेट्रा। दिस इज का टाइप ऑफ प्रोडक्ट अवेलेबल इन मार्केट। एंड नाउ क्लासिफिकेशन, क्लासिफिकेशन ऑफ न्यूट्रास्यूटिकल्स। मैंने जो क्लासिफाई किया है न्यूट्रास्यूटिकल्स को मैंने तीन टाइप में क्लासिफाई किया है, नेचुरल सोर्स, फार्माकोलॉजिकल कंडीशन एंड केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट्स। इन तीन के अकॉर्डिंग न्यूट्रास्यूटिकल्स को क्लासिफाई किया है। फर्स्ट है क्लासिफिकेशन बेस्ड ऑन देयर सोर्स, यानी कि नेचुरल सोर्स। नेचुरल सोर्स अकॉर्ड इन दिस देयर सोर्स में प्लांट्स, एनिमल, मिनरल्स एंड माइक्रो ऑर्गेनिज्म। प्लांट्स में टमाटो, गार्लिक, मोमोडिका एक्सेट्रा। एंड देन एनिमल्स में शार्क लिवर ऑयल, कोड लिवर ऑयल एक्सेट्रा। एंड मिनरल्स कैल्शियम, मैग्नीशियम, फॉस्फोरस। एंड देन माइक्रो ऑर्गेनिज्म में लैक्टोबैसिलस एक्सेट्रा। माइक्रोबियल आर देयर सोर्स एज ए न्यूट्रास्यूटिकल्स। नेक्स्ट क्लासिफिकेशन है क्लासिफिकेशन बेस्ड ऑन देयर केमिकल ग्रुप। केमिकल ग्रुप के अकॉर्डिंग जनरली इसको सेवन टाइप में क्लासिफाई किया है। सब डिवीजन, फर्स्ट इनऑर्गेनिक मिनरल सप्लीमेंट्स, इसके अंदर मिनरल्स आते हैं। सेकेंड डाइजेस्टिव एंजाइम्स, इसके अंदर एंजाइम्स हैं। प्रोबायोटिक्स, हेल्पफुल बैक्टीरिया इसके अंदर आते हैं प्रोबायोटिक्स। और प्रीबायोटिक्स डाइजेस्टिव जूस, डाइजेस्टिव एंजाइम्स है, डाइजेस्टिव एंजाइम प्रीबायोटिक्स के अंदर। एंड नेक्स्ट शिफ्ट है डाइट्री फाइबर्स, जिसके अंदर फाइबर्स फूड है, फाइबर्स जितने भी हैं वो इसके अंदर अवेलेबल होते हैं। एंटी ऑक्सीडेंट में नेचुरल एंटी ऑक्सीडेंट इसके अंदर आते हैं। एंड लास्ट जो है फाइटोकेमिकल्स, फाइटोकेमिकल्स को मैंने तीन टाइप में डिवाइड किया फर्दर, फैटी एसिड, आइसोप्रिनोइड एंड लिपिड्स। फैटी एसिड में ओमेगा 3 फैटी एसिड, आइसोप्रिनोइड में कैरोटीनॉइड्स और लिपिड्स के अंदर स्प्रिंगो लिपिड्स अवेलेबल। एंड नेक्स्ट जो फर्दर अवेलेबल जो इनऑर्गेनिक अकॉर्डिंग इनऑर्गेनिक मिनरल सप्लीमेंट्स, इसके अंदर जनरली जो इनऑर्गेनिक सप्लीमेंट्स हैं कैल्शियम, मैग्नीशियम, मैंगनी, बोरोन, जिंक, कॉपर, ये सब आते हैं। प्रोबायोटिक में जो है लाइव एक्टिव माइक्रो ऑर्गेनिज्म जनरली इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं, विच एडमिनिस्टर्ड इन एडिक्वेट अमाउंट रिक्वायर्ड हेल्प ऑन दी कॉस्ट। एग्जाम्पल ई कोलाई, बेसिलस स्पीसीज की जितनी भी है वो सब इसके अंदर आते हैं। तो ये तो हुआ आपका न्यूट्रास्यूटिकल्स का इंट्रोडक्शन, डेफिनेशन, क्लासिफिकेशन एंड टाइप अवेलेबल इन द मार्केट। सो आई होप यू आर सेटिस्फाइड विद माई डिजिटल सेशन। इफ यू हैव एनी क्वेरी प्लीज मेंशन इन कमेंट्स बॉक्स, आई विल रिजॉल्व इट। थैंक यू।